तो आज है हमारी बॉडी बिल्डिंग के जर्नी का 130वां दिन और आज मैं ट्रेन करने वाला हूँ लेग्स। आज सुबह का बॉडी वेट 81 केजी था। आज मैं एक पेट शॉप में आया था क्योंकि मेरा काफी दिनों से मन कर रहा था कि मैं अपने घर एक पर्शियन कैट लेके आऊं, जिसे पालने के लिए मैंने खरीद लिया। इसका कॉस्ट मुझे 10,000 रुपए पड़ गया एंड आई रियलाइज कि ये मेरे घर में मेरे साथ काफी ज्यादा खुश है। बाय द वे, मैंने इसका नाम ऑली रखा है। तो ऑली के साथ काफी देर खेलने के बाद मैं फाइनली आ गया जिम ट्रेन करने। आज के लेग वर्कआउट की ओपनिंग कंपाउंड मोमेंटम से हुआ। तो लेग प्रेस के 4 सेट लगाने के बाद कुछ आइसोलेशन मूवमेंट के लिए लेग एक्सटेंशन के 4 सेट एंड लाइंग लेग कल की मशीन में लेग कल के 4 सेट प्लस थोड़ी सी कार्डियो करके आज का दिन हो गया खत्म।